प्रेम करुणा सत्य प्रेम करुणा सत्य प्रेम करुणा सत्य प्रेम करुणा सत्य प्रेम करुणा ऑडियो वीडियो कैसेट सीडीज डीवीडीज અને પ્રકાશન સાહિત્ય માટે સંપર્ક કરો સંગીતની દુનિયા પરિવાર મહુવા ઈમેલ sangeetnidunia@yahoo.com વેબસાઇટ www.morari bapu.org સત્ય પ્રેમ કરુણા સત્ય પ્રેમ કરુણા સત્ય પ્રેમ કરુણા નિજ મન મુકુર સુધારી વર્ણવ રઘુવર વિમલ યસ જો દાયક ફલચારી બુદ્ધિહીન તનુ જાનકે સુમિરો પવન કુંવાર વલ્લભ વિદ્યા દેહ મોહિ હરું કલેશ વિકાર જય હનુમાન જ્ઞાન ગુણ સાગ જય કપીસ તિહુ લોક ઉજાગ રામ દૂત અતુલિત વલ ધામા અંજન પુત્ર પવન સુત નામા મહાવીર વિક્રમ વજરંગી કુમતિ નિવાર સુમતિ કે સંગી કંચન વરણ વિરાજ સુરેશા કાનન કુંડલ કુંચિત કેશા હાથ વજ્ર ધ્વજા વિરાજે કાંધે મુંજ જનેયું સાજે શંકર સુવન કેસરી નંદન તેજ પ્રતાપ મહાજગવંદન વિદ્યાવાન ગુણી અતિ ચાતુર રામ કાજ કરિવે કો આતુર પ્રભુ ચરિત્ર સુનવે કો રસિયા રામ લખન સીતા મન વસિયા સૂક્ષ્મ રૂપ ધરિ સિયહિ દિખાવા વિકટ રૂપ ધરિ લંક જરાવા ભીમ રૂપ ધરિ અસુર સંહારે રામચંદ્ર કે કાજ સંવારે લાય સજીવન લખન જીવાય શ્રી રઘુવીર હર શિવ લાય રઘુપતિ કિન્હિ બહુત બડાઈ તુમ મમ પ્રિય ભરત સંભાઈ સહસ્ર વદન તુમ્હરો યશ ગાવે અસ કહિ શ્રીપતિ કંઠ લગાવે સનકાદિક બ્રહ્માદિ મુનીસા નારદ સારદ સહિત અહીસા યમ કુબેર દિગપાલ જહાંતે કવિ કોવિદ કહિ સકે કહાંતે તુમ ઉપકાર સુગ્રીવહિ કિન્હા રામ મિલાય રાજપદ દિન્હા તુમ્હરો મંત્ર વિભીષણ માના લંકેશ્વર ભય સબ જગ જાના જુગ સહસ્ર જોજન પર ભાનુ લીલ્યોતાઈ મધુર ફલ જાનુ પ્રભુ મુદ્રિકા મિલ મુખ માહી જય દિલાંગી ગય અચરજ નાહી દુર્ગમ કાજ જગત કે જેતે સુગમ અનુગ્રહ તુમ્હરે તેતે રામ દ્વારે તુમ રખવારે હો તન આજ્ઞા વિનુ પૈસારે સબ સુખ લહે તુમ્હારી શરણા તુમ રક્ષક કાહુ કો ડરના આપન તેજ સંહારો આપે તીનો લોક હાંકતે કાંપે ભૂત પિશાચ નિકટ નહીં આવે મહાવીર જબ નામ સુનાવે નાસે રોગ હરે સબ પીરા જપત નિરંતર હનુમંત વીરા સંકટ સે હનુમાન છુડાવે મન ક્રમ વચન ધ્યાન જોલાવે સબ પર રામ તપસ્વી રાજા તિનકે કાજ સકલ તુમ સાજા ઔર મનોરથ જો કોઈ લાવે સોઈ અમિત જીવન ફલ પાવે ચારો જુગ પરતાપ તુમ્હારા હે પર સિદ્ધ જગત ઉજિયારા સાધુ સંત કે તુમ રખવારે અસુર નિકંદન રામ દુલારે અષ્ટ સિદ્ધિ નવલી કે દાતા અસવર દીન જાનકી માતા રામ રસાયન તુમ્હરે પાસા સદા રહો રઘુપતિ કે દાસા તુમ્હરે ભજન રામ કો પાવે જન્મ જન્મ કે દુખ વિસરાવે અંતકાલ રઘુવર પુર જાઈ જહાં જન્મ હરિ ભક્ત કહાઈ ઔર દેવતા ચિત્તન ધરઈ હનુમંત સે સર્વ સુખ કરઈ સંકટ હરે મિટે સબ પીરા જો સુમિરે હનુમંત બલવીરા જય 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 હનુમાન ગોસાઈ કૃપા કરો ગુરુદેવ કી નાઈ જો સત બાર પાઠ કર કોઈ છૂટે બંદી મહા સુખ હોઈ જો યહ પડે હનુમાન ચાલીસા હોય સિદ્ધિ સાખી ગૌરીસા
तुलसीदास सदा हरि चेरा कीजे नाथ हृदय मह डेरा पवन तनय संकट हरना मंगल मूरति रूप राम लखन सीता सहित हृदय बसउ सुलभुप सियावर रामचंद्र की जय रघुवीर रामचंद्र की जय पवन सुत हनुमान की जय उमापति महादेव की जय गुरु भाई सब संतन की जय। पूज्यपाद गोस्वामी तुलसीदास जी महाराज ॐ पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः। उद्भवस्थितसंहारकारिणीं क्लेशहारिणीं सर्वश्रेयस्करीं सीतां नतोऽहं रामवल्लभां रामं रामानुजं सीतां भरतं भरतानुजं सुग्रीवं वायुसूनुं च प्रणमामि पुनः पुनः। सीतानाथसमारम्भां रामानन्दार्यमध्यमां अस्मदाचार्यपर्यन्तां वन्दे गुरुपरम्पराम् भक्ति भक्त भगवंत गुरु चतुर्नाम बपु एक इनके पद वंदन किए नासहि विघ्न अनेक। श्री राम मय सब जग जानी करौ प्रणाम जोर जुग। समादरणीय व्यासपीठासीन परम संत श्री मुरारी बापू जी, समादरणीय संतवृंद, धर्म प्रेमी सज्जनों, माताओं बहनों, मंगल कामना के लिए प्रभु के मंगलमय नाम संकीर्तन कर लें। सीताराम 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 सियावर रामचंद्र भगवान की, श्री हनुमंत लाल जी महाराज की, श्री गोस्वामी तुलसीदास जी महाराज की जय जय सीता। भगवान श्री जानकी रमण जी की कृपा से हम लोग सत्र की पूर्णता की ओर अग्रसर हो रहे हैं। प्रभु की कृपा से ही ये सो अवसर प्राप्त होता है जब द्रवह दीन दयालु राघव साधु संगत पाइये जेहे दरस परस समागमादिक पाप राशि नसाइये।
श्री अयोध्या जी में श्री राम कथा का होना ये दोहू हाथ मुद मोदक मोरे की भांति है। चलो सखी जहां जाइए जहां बसे ब्रजराज, गोरस बेजत बेचत हरि मिले एक पंथ दो काज। इसी बहाने से नवदिवसीय अयोध्यावास और ऊपर से श्री राम कथामृत का पान करना, ये दोहरा लाभ सभी भक्तों और प्रेमियों को मिला। आप सर्वत्र जाएंगे भगवत कथा श्रवण करने को मिलेगी भगवत धामों को छोड़कर, परंतु भगवत धाम भी मिले और कथा भी मिले, ये दोनों लाभ अपने में अनूठा है, अनुपम है। भगवान का धाम स्वयं भगवान है। रामस्य नाम रूपम च लीला धाम परात्परम एतत् चतुष्टयम् नित्यम सच्चिदानंद विग्रहम। भगवान के दर्शन हो, भगवान के दर्शन को ही हम अपना लक्ष्य मानते हैं, बड़ी अच्छी बात है। परंतु भगवान के मिलने में बड़ी कठिनाई है। निर्मल मन जन सो मोहि पावा, मोहि कपट छल छिद्र न भावा। निर्मल हृदय हो तब भगवान कृपा करें, हृदय में विराजमान हो। और निर्मल हृदय होना बड़ा कठिन है। कल केवल मलमूल मलीना, पाप पयोनिधि जन्मन मीना, दुष्ट संस्कार और दुर्भावनाएं सदा मन को मलिन किए रहती हैं। ऐसी स्थिति में भगवत दर्शन कैसे होगा? भगवान नहीं मिले कोई बात नहीं है, मिले ही जाएंगे। हम लोग तो आशावादी हैं, आज न सही कल। माता सबरी ने तो बड़ी प्रतीक्षा की, हम लोग भी जन्म जन्मांतर की प्रतीक्षा करेंगे, कभी न कभी तो मिलेंगे। हम लोग आशावादी। राम जी नहीं मिले कोई बात नहीं, राम जी का नाम मिल गया, राम जी मिल गए। राम नाम मिल गया, राम जी मिल। रामस्य नाम और रूप, रूप को हम लोग मिलना समझते, और लीला कथा, कथा और लीला ये साधन भी है और साध्य भी है। जैसे ही श्री राम नाम साधन भी है और साध्य भी है। श्री राम नाम की साधना करते हैं हम लोग, और राम नाम महाराज ही नाम निरूपण नाम जतनते सो प्रगट तिजे में मोल रतनते। भगवान कहीं अलग से आते नहीं, नाम में से ही नाम ही भगवान प्रकट हो जाते। तो श्री राम नाम साक्षात साधन है और साध्य है। तो हम लोग नाम महाराज को प्राप्त कर लें तो समझ लें कि राम जी मिल गए, राम जी की कथा मिल गई, लीला मिल गई, भगवान मिल गए। और धाम की प्राप्ति हो गई तो राम जी मिल गए, राम जी की प्राप्ति हो गई। तो यहां तो हम समझते हैं भगवान की कृपा से चारों चीजें मिल रही हैं, अन्यत्र तो तीन चीजें मिलेंगी, पर श्री अवध धाम में नाम रूप लीला और धाम ये चारों के चारों मिल गए हैं। ये भगवान की कृपा से ये संयोग मिला। हम लोग अपने रंग में रंगे रहते हैं, पर मुरारी बापू ने अपने रंग में रंग दिया। अपने अपने संग रंग में रंगे, कोई किसी रंग में रंगा है, कोई किसी रंग में रंगा है, और मुरारी बापू ने अपने राम रंग में रंग दिया। और ये रंग ऐसा है, और रंग तो छूट जाते। और ये सूरदास की काली कमरिया चढ़े ने दूजो, यहां दूसरा रंग फिर एक बार चढ़ गया, फिर दूसरा रंग चढ़ने वाला नहीं। तो यहां सभी आप लोग प्रेमी और भक्तजन श्री राम रंग में रंग गए हैं, फिर दूसरे रंग में रंगने की जरूरत ही नहीं है, और न रंग चढ़ेगा ही। एक बार जब ये चढ़ जाता है रंग, फिर दूसरा आता जाता रहता है चढ़ाने के लिए, पर चढ़ता नहीं। आ जाएगा रंग तो आता ही रहेगा, पर चढ़ेगा नहीं। महाराज जी मुरारी बापू बताते हैं, ज्ञानियों को चिंता रहती है, माया से डर ज्ञानियों को रहता है, और हम लोग सब तो भगवान के भक्त निर्भय रहते हैं। करो सदा तिनके रखवारी, जेमे बालक है राख में। अबोध बालक जैसे माता पिता के संरक्षण संवर्धन में आनंदित रहता है, हर्षित रहता है, ऐसे हम लोग भी अपनी मस्ती में मस्त रहते हैं। रखना जी रक्षा कर रहे हैं, माता पिता
श्री सीताराम जी महाराज रक्षा करते हैं, न हमें भरण पोषण की चिंता है, न मुक्ति की चिंता है, और यहाँ तक कि भक्ति की भी चिंता नहीं है। क्या करना है, जब जीवन का मैंने सौंप दिया सब भार। कथा का जो मुख्य प्रयोजन है, बिन सत्संग न हरि कथा, तेह बिन मोह न भाग, मोह गए बिन राम पद होय न दृढ़ अनुराग। लोग कहते हैं कथा सुनते रहते हैं क्या लाभ हुआ, अरे भाई लाभ तो बाद की बात है, कम से कम 4 घंटा हम लोग नहीं बैठ पाते। हम लोग बैठे प्रयास करते हैं तो 4 घंटा नहीं बैठ पाते। भाई हम यहाँ देख रहे हैं हमारी माताएं बहने बंधुजन जो 1 घंटा में जिनको चाय लक्ष्मण का जलपान क्या क्या एक एक घंटा के बाद जरूरत पड़ती है, या 4-4 घंटा कोई खसकता ही नहीं, उठता ही नहीं, बताओ इससे बढ़कर के कोई लाभ होगा? 4 घंटा बैठने का अभ्यास हो गया एक लाभ, और दूसरा हम घर चले जाएंगे तो घर कौन देखेगा, हम घर चले जाएंगे तो हमारी भैंस को कौन दूहेगा, दुकान कौन चलाएगा? और यहाँ 9 दिन से घर द्वार छोड़ के बैठे, 9 दिन से यहाँ घर द्वार छोड़ के बैठे, अब कौन घर चला रहा है, कैसे घर गृहस्थी चल रही है, चल रही है कि नहीं चल रही? तो ये दोनों काम यहाँ हो रहे हैं। बिन सत्संग न हरिकथा, तेह बिन मोह न भाग, मोह की निवृत्ति, ममता की निवृत्ति, दोनों निवृत्ति, और फिर श्री रामचरण अनुराग, जब मोह निवृत्त हो जाएगा ममता निवृत्त हो जाएगी तो अपने आप ही श्री सीताराम जी के चरणों में अपने आप ही प्रेम हो जाएगा। वास्तव में ये प्रेम का प्रवाह अनवरत बहता रहे। हम लोग और अधिक कुछ न कहकर, कथा का समय है और उसमें भी थोड़े में ही बहुत कहना है, हम तो बस इतना ही कहेंगे श्री मुरारी बापू जी को भी, आप लोगों को भी, सदा रहो पुर आवत जाता। गोस्वामी जी ने बड़ी सावधानी से कहा, हम गोस्वामी जी कहते थे सदा रहो यहीं, तो लोग कहते थे भैया हम घर देखेंगे कि यहां रहेंगे, तो कह दिया कोई चिंता की बात नहीं, घर भी देखो यहां भी देखो, सदा रहो पुर आवत जाता, आइए भी और फिर चले भी आइए। ये नहीं कि हम लोग यहां रखेंगे नहीं बाबा जी बना के, सदा रहो पुर आवत जाता जाते रहे। श्री मोराजी बापू को भी हम लोग आग्रह करेंगे वो भी आते रहे, और उसी बहाने से आप लोग भी आते रहे। वास्तव में जिन संयोजकों ने और जिनकी स्मृति में ये राम श्री राम कथा हुई, भगवान की कृपा से सानंद संपन्न हो रही है। अब विदाई का समय आ रहा है तो हमारे यहाँ कहते हैं कि ठंडे ठंडे में पधारो, गर्मा गर्मे में पधारना ठीक नहीं, ठंडे ठंडे में पधारो। तो ऐसा ठंडा समय हो गया है कि आप लोग भी ठंडे ठंडे में पधारिए। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःखभागोऽत् भवेत्। सीताराम चरण रति मोरे, अनुदिन बढ़े। इन्हीं शब्दों के साथ जय श्री राम। एक बात और है कि मुरारी बापू जी से अयोध्या जी में आए हैं तो हम लोग एक कुछ तो मांग रखेंगे ही, बाबा लोग हैं कुछ तो बिना मांगे कैसे छोड़ेंगे। तो जहां जाइए जहां कथा कहिए 3 जय जरूर बुला दीजिए, श्री राम जन्मभूमि की, श्री कृष्ण जन्म स्थान की, काशी विश्वनाथ की, हर हर वा। जो यह पढ़े हनुमान चालीसा, जो यह पढ़े हनुमान चालीसा, जो यह पढ़े हनुमान चालीसा।
साखी गौरी बाप। फिर एक बार इस परम पावन धाम में राम कथा के नौवें दिन यानी विराम के दिन प्रारंभ
उपस्थित पूज्य महाराज श्री, सभी पूज्य संत चरण, और सभी महानुभाव, आप सभी मेरे भाई बहन और अपने घरों में देश विदेश में कथा का श्रवण करने वाले सभी श्रोता भाई बहनों को व्यासपीठ से मेरा प्रणाम। जय सियाराम। मानस हनुमान चालीसा पर कुछ हम और आप मिल करके दर्शन कर रहे थे, सोचा था कि कुछ ज्यादा पंक्तियों का आश्रय करूं, लेकिन कुछ विशेष आनंद में हम लोग केवल एक डेढ़ पंक्तियों का रस लेते चले। भीम रूप धरि असुर संहारे, रामचंद्र के काज संवारे, लाई सजीवन लखन जिहाए, श्री रघुवीर हर्षि उरलाए। कुछ चर्चा हुई कि श्री हनुमान जी संजीवनी ला करके लखन जी को पुनः जागृत कर देते हैं, और फिर भगवान बहुत हर्षित होकर श्री हनुमान जी को हृदय से लगा लेते हैं। मानस और मानसेतर प्रसंगों में कई जगह ऐसी आपको मिलेगी जहां ठाकुर हनुमान जी को विशेष रूप से गले लगाते हैं। उसके बारे में कभी वो किसी रूप में, ज्यादातर श्री हनुमान जी महाराज भगवान राम जब उसको गले लगाते हैं तब मूल रूप में ही हुआ करते हैं। श्री हनुमान जी तो कई विग्रहों में, कई रूपों में है, जैसे प्रभु के कई रूप है वैसे हनुमंत भी नेक रूप रूपाय विश्वे विष्णवे प्रभव। तो श्री हनुमान जी के भी कई रूप है मानस में भी और श्री हनुमान चालीसा में भी। हमारे यहाँ श्रीमद् भागवत जी में 111 सूत्रात्मक सूची दी है कि परम तत्व को हनुमान जी शिव भी है राम भी है, मिले वो राम मोहि आज मोहि राम पीरित है, हनुमान जी सब कुछ है। दास बुद्धि से वो दास है लेकिन आत्म बुद्धि से तो वो है वही है वही है वही है, ऐसी बात। तो कई लोग पूछते हैं कि हनुमान जी का दर्शन किस रूप में हो, परमात्मा किस रूप में, परम तत्व किस रूप में हमें प्राप्त हो। उस पर तो अपनी अपनी रुचि ज्यादा काम कर जाती है, जैसा जाके रही भावना जैसी इस न्याय से। फिर भी शास्त्रों ने कुछ संकेत जरूर किए हैं। अब राम कृष्ण शिव हनुमंत दुर्गा या तो जो भी आप श्रद्धा से जिसका जपते हो, लेकिन 11 रूप में प्रभु मानो, जहां ये 11 दिखाई दे तो समझना मेरे भाई बहन या तो हनुमंत तत्व है या तो शिव तत्व है या तो राम तत्व है या तो कृष्ण तत्व है, या मैं सबको एक रूप में कहना चाहूंगा। ये है बिलक बिलक विग्रहों में, उपासना पद्धतियों में, लेकिन तत्वतः तो कबीरा कुआ एक है, एकम सद। सभी रास्ते एक शिखर पर ही जाते हैं, उतरने में बिलक बिलक जगह पर उतर जाते हैं। एक शिखर से कोई उतरेगा
तो एक उधर उतर जाएगा, एक उधर उतर जाएगा, एक उधर उतर जाएगा, एक उधर, क्योंकि सभी बिलक बिलक रास्ते से, लेकिन जो जाता है वो तो एक ही जगह पहुंचता है, जो उतरा वो बिलक बिलक स्थान पर उतरा है। अयोध्या से आज आप जाएंगे तो ट्रेन में यदि जाएंगे तो सब अयोध्या के रेलवे स्टेशन से ही बैठेंगे, लेकिन उतरना होगा तो कोई कहीं उतरेगा, कोई कहीं उतरेगा, कोई कहीं उतरेगा, कोई कहीं उतरेगा। ऊपर जाने में एकता है, नीचे उतर में भिन्नता है। तो तत्वतः जो मूल परम सत्ता है वो तो किसी न किसी रूप में एक ही तो है। तो 11 रूप परमात्मा के बताए श्रीमद् भागवत जी में, और हनुमान जी 11 रुद्र के अवतार हैं। एक आज तो बहुत से प्रश्न थे, मैंने ऐसे ही छोड़ दिए हैं, समय नहीं, एक घंटे में सब पूरा करना है, पूरी कथा भी पूरी करनी है और कर दूंगा, चिंता मत करिएगा, सब सब पूरा हो जाएगा। व्यास समास स्वमति अनुरूपा। एक युवक का प्रश्न है, बस एक ही प्रश्न जो मैंने पकड़ा है आज की चिट्ठियों से, पूछा है कि बापू पूजा पाठ करना चाहिए कि नहीं चाहिए। आपने कल कहा कि विधि और विश्वास, सीढ़ियां और लिफ्ट, सीढ़ियां भी जरूरी हैं पावर चला जाए तब, लिफ्ट कितनी ही कीमती हो लेकिन पावर चला गया तब सीढ़ियों का ही आश्रय। पावरहीन साधक को सीढ़ियों की जरूरत है, लेकिन सत संपन्न, प्रेम संपन्न, करुणा संपन्न साधक को उसकी लिफ्ट का पावर कभी कट नहीं होता। गवर्नमेंट भी उस पावर को ऑफ नहीं कर सकती, दुनिया की कोई सत्ता ऑफ नहीं कर सकती, लेकिन जरूरत दोनों की है। तो युवक के मन में अवढव यही है कि हम पूजा करें तो प्रभु मिले, कि बस ऐसे ही न करें, विधि कोई नहीं। विधि का अपनी जगह महत्व है, ध्यान देना, कोई गलत मैसेज लेकर यहां से मत जाना। मैं मानस के एक प्रसंग से इसी प्रश्न का उत्तर देते हुए आगे बढ़ूं। फिर आइए प्रेम वाटिका में, जनक की पुष्प वाटिका में। तेगी अवसर सीता तह आई अगिरिजा पूजन जननी पठा। सरोवर में स्नान किया, गई मुदित मन गौरी निके। फिर वो भवानी की पूजा करती है और सुभग वरदान मांगती है। वर देखा नहीं तब जानकी जी वर मांगती हैं, वर को देख लिया फिर कहती हैं मोर मनोरथ जानहु नीके। ये बिल्कुल क्रम से जान की जा रही, पहले निज अनुरूप सुभग वरमा, मुझे मेरे अनुकूल श्रेष्ठ परम की प्राप्ति हो। लेकिन बगीचे में राम दर्शन हो गया, एक दूसरे के प्रति समर्पित हो चुके हैं, और फिर जब गई भवानी भवन बहोरी तो कहते हैं मोर मनोरथ जानहुनी के, बसहुं सदा उरपुर सबही के, क्योंकि मेरे मनोरथ आप जान गए, मैंने पहले बता दिया और अब मैंने देख भी लिया। तो ये जो 8 सखियां आई, अब प्रसंग को ठीक से देखिए, ज्यादा समय नहीं इसलिए केवल संस्पर्श एक युवक के प्रश्न के उत्तर में। सब सखियां आई है मंदिर में पूजा के लिए,
एक सखी सिय संग बिहाई अगई रही देखन फूल बाई। अद्भुत सूत्रपात है साहब। एक सखी मंदिर में गई ही नहीं, उसने पूजा की ही नहीं, न फूल न अर्चन न पूजन न कुछ वंदन, ये मंदिर के द्वार में भी प्रविष्ट नहीं हुई, एक केवल बाग देखने रही। और उसी समय वो राम के दर्शन कर लेती है, बिना पूजा भी दर्शन हो सकते हैं। दीनदयाल जी, बिना पूजा बिना मंदिर गए, बिना मूर्ति के सामने करबद्धता किए, बिना कुछ किए भी दर्शन मानस में एक व्यक्ति को हुआ है, ये तो प्रमाण है ना। अब मैं ये निवेदन अयोध्या में करूं और व्यासपीठ से, और आप गलत मैसेज लेकर जाए कि भाई सखी को बिना पूजा दर्शन हुए थे तो अब पूजा की जरूरत नहीं, तो भी गलत है। मैं इतना ही कहूंगा कि बिना पूजा किए दर्शन होते हैं तो पूजा करने के बाद क्या नहीं होता सा? इसी तरह अर्थ लेना। यदि एक सखी मंदिर नहीं गई और केवल प्रकृति दर्शन, प्रभु का दर्शन नहीं, प्रभु के नेचर का दर्शन, और प्रभु के मूर्ति में तो प्रभाव के दर्शन होते हैं, प्रभु के नेचर में प्रकृति में उनके स्वभाव के दर्शन हुआ करते हैं। प्रभाव के स्वभाव को कोई कोई ऐसी सखी जैसे लोग जानते हैं। जान भूषण डिसंभु गिर जाओ, प्रभाव तो आभना था भला रोज, आकाश देखते ही उनका प्रभाव महसूस होता है, सुबह सूरज निकलता है और प्रभाव महसूस होता है, नदियां बहती हैं और ठाकुर जी का प्रभाव दिखता है, प्रभाव, लेकिन स्वभाव को तो कोई कोई जानता है। सुनि सीतापति सील स्वभाव, तो बिना पूजे दोस्तों, युवान भाई बहनों, बिना पूजे भी परमात्मा के दर्शन होते हैं, लेकिन इसका मतलब पूजा का त्याग नहीं है, इसका मतलब ये कि बिना पूजे भी ऐसा हो सकता है, तो जो पूजा करता है वो तो मालामाल हो जाएगा। तब मैंने कई बार ये विवरण आपको सुनाया है, फिर मुझे याद आ रहा है गालिब उर्दू साहित्य के बादशाह मिर्जा गालिब, वो मस्जिद नहीं जाते थे, कविता में मस्ती में सूफियाना मस्ती में डूबा रहता था फकीर की तरह, और बड़े मुश्किल में जीता था, पैसे वैसे थे ही नहीं, फकीरी बहुत अकिंचन था। कभी किसी एक मुस्लिम भाई ने गालिब को कहा कि गालिब साहब कभी कभी मस्जिद में जाकर बंदगी करो, नमाज अदा करो, तो मालिक आप पर मेहरबान होंगे। अब गालिब ने कहा कि ये छोड़ो ना यार, कहां जाए, ठीक बैठे हैं। अरे बोले, इतनी अभाव में जी रहे हो तो कभी जाओ ना। बोले ऐसे भी चलता है। बोले नहीं, तो एक बार लोगों ने बहुत दबाव डाला तो गालिब को लगा कि चलो मस्जिद में जाकर जरा देख ले कि मामला क्या। धारणा लोग रख कर जाते हैं, लेकिन एक शराबी एक भिखारी था ना, किसी ने कहा कि मंदिर जा वहां से मिलेगा, तो मंदिर के दरवाजे पर खड़ा रहा, लोगों ने धक्का देकर निकाल दिया, एक रुपया भी नहीं मिला। फिर सोचा कि मस्जिद चला जाए, ईद हो शुक्रवार हो तो वहां से तो लोग नेक लोग बहुत देंगे। मस्जिद के पास गया तो वहां भी साहब निकाल,
गुरुद्वारा गया तो वहां भी नहीं मिला, जैन मंदिरों में गया तो वहां नहीं मिला, बौद्ध मठों में गया वहां भी कुछ नहीं मिला, गिरजाघर में गया तो वो तो 6 दिन बंद ही रहता था, रविवार को ही खुलता था, कुछ नहीं मिला साहब। तब थका हुआ बेचारा एक शराब खाने के बाहर खड़ा रहा, इनमें 2 पिक्कड़ पीकर निकले और उसने कहा कुछ दे दे तो 100 रुपया दे दिया। तब वो बोला कि मालिक तू भी कमाल है, एड्रेस कहीं का देता है और रुपया कहीं से देता है साहब, ये भी तो कमाल है। एड्रेस दूसरा देता है कि मंदिर जाओ, मस्जिद जाओ, गिरजा घर जाओ, और देने की अदा तेरी कुछ विलक्षण हुआ करती है, यही है परमात्मा। पता दूसरा देता है और पता लगता है दूसरी जगह से। जो कश्ती तेरी रहमत के सहारे छोड़ देता है, शेर सुनिएगा साहब, मयंक साहब का शेर है, शायर का नाम है मयंक। जो कश्ती तेरी रहमत के सहारे छोड़ देता है उसे खुद तूफान भी आकर किनारे छोड़ देता है। जो कश्ती तेरी रहमत के सहारे छोड़ देता है उसे तूफान खुद आकर किनारे छोड़ देता है। जो कश्ती तेरी रहमत के सहारे छोड़ देता है, वहां रहमत चाहिए अता पता नहीं उनका, आदि अंत को जासुन पावा पद पाताल शीश अजधामा। 20-25 साल पहले किसी ने मुझे पूछा था कि आप राम का इतना गुणगान गाते हैं तो राम की ऊंचाई कितनी थी वो बताओ। मैंने कहा राम जी के लिए तुझे कुर्ता बनवाना है, छोड़ना यार वो सिलाई वाले कपड़े नहीं पहनते थे। बोले नहीं नहीं आप इतना गाते हैं तो कम से कम ठाकुर कितने हैं। मैंने कहा मैं तो नहीं जानता भाई, मैंने न देखा है न जाना है, लेकिन मानस में लिखा है पद पाताल शीश अजधामा, इनके पद पाताल में है, मस्तक ब्रह्मलोक में है, तू नाप करके मुझे कागज लिखना कि खत लिखना, अभी तक उसका खत आया नहीं। अरे तू तुझको नाप प्यारे, कहां ठाकुर को नापने निकला है, उसको नापा नहीं जाता उसको पाया जाता है। नापने के सभी श्रुति वाक्य भी रुक चुके हैं, नेति नेति नेति, पता कहीं का देता है निकलता है कहीं से। जो कश्ती तेरी रहमत के सहारे छोड़ देता है उसे खुद तूफान भी आकर किनारे छोड़ दे। तो मयंक साहब का शेर है, एक दूसरा शेर उसका मैं फाड़ कर ले आया, पूछ फाड़ी ना क्यों, नहीं तो अंदर ना पाना फाड़ दो, ये पिछले पृष्ठ पर था तो पृष्ठ फाड़ दिया। जो कश्ती तेरी रहमत के सहारे छोड़ देता है उसे तूफान खुद लाकर किनारे छोड़। बाकी अच्छे शेर है सब, लेकिन सब तो कहां पढ़ेंगे दिला, बहुत अच्छे इसे जरा जरा गहराई से सुनिए। अजब आलम हुआ करता है दिल की बेकरारी का, अजब आलम हुआ करता है दिल के हाल बेकरारी में, कुछ गजब अजब आलम में जीता है। अजब आलम हुआ करता है दिल की बेकरारी का, कोई जब प्यार में करना इशारे छोड़ देता है। एक बार मोहब्बत करें और फिर इशारे छोड़ दे तब इस बेकरारी का आलम बड़ा विचित्र हुआ करता है। सही नहीं रघुपति लखन निवार, संकेत प्रेम तो संकेत का शास्त्र है, इशारों का शास्त्र है। दिल लेने वाले बताए हुनर तूने सीखा कहाँ से, इशारों
दिया ए चित चोर बताए हुनर तूने मेरी जान सिखावे तुमने जान से मेरी है मालिक है परमात्मा अजब आलम हुआ करता है दिले बेकरारी का कोई जाप जब प्यार में करना इशारे छोड़ देता है मैं उनमें से नहीं हूं देखिए ये हजरत वाइज ए पंडित ए धर्म गुरु मैं उनमें से नहीं हूं हाँ सोमले में नहीं हूं मैं कोई पिटी पिटाई परंपरा में नहीं हूं सूफी कहता प्रवाही परंपरा गंगा के धारा जैसी जो मानस की परंपरा है सकल लोक जग पावनी गंगा मैं उनमें से नहीं हूं देखिए ये हजरते वाइज जो हर एक चीज बिन सोचे विचारे छोड़ देता है हर एक चीज को बिना सोचे ये नहीं लो ये मत छुओ ये मत खाओ ये मत करो कुदरत ने जो हमको बख्शा है वो सबसे बड़ी ऐसी इनाम है अच्छे को बुरा साबित करना ये दुनिया की पुरानी आदत है इस मैं को मुबारक चीज समझ माना कि बहुत बदनाम है बिना सोचे छोड़ देता है इन वाइजों को धमकी दी गई कि तू बिना सोचे कोई कहे कि राम नाम न लो तो बिना सोचे छोड़ने के कई लोग कहते जो बड़े बड़े उस ऐसी भूमिका में बोले राम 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 क्या रटते हो वो तो तोता रटन है समाधि में चले जाओ बिना सोचे विचारे छोड़ने की जो बात करे वो ठीक धर्मगुरु नहीं और अंग्रेजी का भी वाइज नहीं है अच्छा आदमी समझदार आदमी नहीं माना जाएगा तो जो कश्ती तेरी रहमत के सहारे छोड़ देता है उसे तूफान खुद आकर किनारे छोड़ देता है तो परमात्मा पता कहीं का देता है और माल कहीं देता है तो गालिब को कहा कि भाई आप मस्जिद जाइए तो सोचा कि सब कहते हैं स्वर्ग है कि नहीं खबर नहीं लेकिन ख्याल अच्छा है मन को बहलाने के लिए गालिब की ही बात है तो फिर वो मस्जिद में जाते हैं और मस्जिद में तो आप जानते हैं कि वहां वजू करना होता है नमाज अदा करने से पहले इस्लाम धर्म के अनुयायी वजू करते हैं अब जब गालिब साहब पानी से वजू कर रहे हैं नमाज से पहले इतने में कोई उनकी शायरी का शौकीन उसका प्रेमी चाहक भी मुस्लिम कोई भाई नमाज अदा करने जाते थे तो वो भी वजू करने गए तो देखा कि अरे गालिब साहब आप और मस्जिद हद हो गया आप कभी यहां हो सकते बोले आप कौन है बोले मैं आपकी शायरी का बहुत चाहक और उसने 100-200 रुपया जो उस जमाने की जो हो गई वो गालिब को दे दिया गालिब ने ले लिया और छोड़ा कि सिर्फ वजू से जो इतना मिलता है तो नमाज की फिक्र कौन करे वजू से इतना मिल गया तो छोड़ो नमाज इसका मतलब नमाज छोड़ने की बात नहीं है बात यही है कि वजू से इतना फायदा हो सकता है तो नमाज अदा करने से क्या नहीं होता वैसे बिना पूजा ब्रह्म मिल जाता है तो कोई प्रेम प्रतिष्ठा करके पूजा करे तो उसको क्या नहीं मिलता उसका वाम अंग फिरकने लगता है साहब उसको अपने मन जाही राचे मिले ही सौ वर सहज सुंदर सावर तो योग भाई पूजा न करे तो भी प्रभु मिले लेकिन सोचिए पूजा करने से कितना मिलता है इसलिए जैसी जिसकी रुचि ऐसा तो परमात्मा के कई रूप है एक ही तत्व अनेक रूपों में विलसित है
जब तुलसी कहते हैं सीय राम मय सब जग जानी अमित रूप प्रगटेत ही काला, तब सब कुछ न कुछ बिलग रूप में एक ही तत्व झलक रहा है। जिमी रवि कोटि एक घट कोटि घट, एक ही सूर्य करोड़ों करोड़ों घट में बिलग बिलग दिखता है। तत्वत एक ही सूरज एकम सत, फिर भी ईश्वर के रूप को किसी विग्रह में देखना है तो श्रीमद् भागवत जी ने 11 संकेत दिए हैं और वो है 11 वायुद्र। मेरी दृष्टि में मेरा हनुमान मेरी जिम्मेवारी के साथ, विप्रागावश्च वेदश्च तपः सत्यम दमः शमः श्रद्धा, अद्भुत बात की है, श्रद्धा दया तितिक्षा च कर्तवश्च हरेस्तनुः। इतने परमात्मा के शरीर हैं, इतने परमात्मा के रूप हैं, 11 बताए। विप्रा, कोई वेद पाठी ब्राह्मण, कोई विवेक संपन्न ब्राह्मण, सब में रहता हुआ प्रपंच विगत अवस्था में डूबा कोई भी व्यक्ति ब्राह्मण है, केवल वर्ण परक व्याख्या नहीं, विचार परक व्याख्या है। किसी में भी विवेक आप देखो, उपनिषद का वो बालक जाबाल जब गुरु के आश्रम में विद्या पाठ करने जाता है तो गुरु ने कहा तेरा गोत्र क्या है, उसने कहा मेरा गोत्र तो मुझे पता नहीं, सत्य काम। तो बोले हम तो गोत्रोच्चार कराएंगे, गोत्र जानने के बाद तू ब्राह्मण है कौन है फिर हम वो करेंगे। तो बोले मैं मेरी माँ को पूछा हूं, सत्य काम जाता है अपनी माँ जावाली मिलता है और पूछता है माँ मेरे पिता कौन है, मेरा गोत्र कौन। तो माँ की आंखें डबडबा गई, कहा बेटा, उसने जो सत्य था वो कहा कि मैंने गरीबी में अकिंचनता में कईयों की सेवा की है इनके, और भगवत कृपा मैं नहीं कह पाती कि तेरा गोत्र क्या है। ये बात जब कह दी तब वो जाता है, मेरी माँ ने ऐसा कहा है कि ऋषि रो पड़ता है कि तेरा गोत्र भले ही पता न हो तुम विप्र ही हो सकता है, बाकी विप्र के बिना इतना आर पार कोई नहीं हो सकता है, और फिर सत्य काम तू जावाल कहकर उसका स्वीकार किया जाए। विप्रा मानी विवेक प्रधानता, जिसमें प्रपंचीपना न हो वो विप्र है, प्रपंच विगत वो विप्रता है, वेद पाठी विप्र है, विनय संपन्न विप्र है, विद्या संपन्न विप्र है, विरोध विमुक्त विप्र है। ऐसा कोई विप्र मिल जाए, समझना ये परमात्मा शरीर धारण कराया है, और हनुमान जी ने जहां जहां मानस में ज्यादातर रूप लिए विप्र का ही रूप धारण किया। विप्र रूप धर कपितः गए नाइ पूछत अस भय को तुम शाल ऐसा विग्रह हरि का विग्रह माना गया है। इसलिए गोस्वामी जी शास्त्र का आरंभ करते ही प्रणव प्रथम महीसुर चरना अमोघ
जनित संशय सब हर। विप्रा गावस्त दुधारू गाय ईश्वर का विग्रह माना गया, दूध देने वाली जिसमें दूध की इसका दूध नहीं देती वो त्याज्य है ऐसी बात नहीं है। दुधारू का मतलब जहां दोनों धारा बहती है, ज्ञान धारा और भक्ति धारा, और कर्मठता से विमुक्ति नहीं, ये दोनों धारा जिसके जीवन में से प्रवाहित होती हो वो गोधारू गो है। अतुलित बलधामम हैम शैलावदेहम धनुजवन कृशानम ज्ञानिनाम अग्रगण सकल गुण निधानम वानराणाम अधीशम रघुपति प्रिय भक्तम वात जातम। ज्ञान भक्ति और कर्म की समस्त धाराएं बहती है श्री हनुमंत तत्व में। गावश्च शंकर के रूप में हनुमान जी लो तो उनके सामने नंदी बैठा है, नंदी बेल है, बेल की मां गा है। हमारी पूरी परंपरा नंदी को सेवित सेवती है, गो को गो की सेवा करती है और बछड़े को भी पालती है। बछड़े के साथ तो हमारी शरणागति का एक बहुत अद्भुत शब्द जुड़ा हुआ है, भक्त वत्सलता। तीनों रूपों को भारत ने पूजा है, बछड़ा गो बैल गावश्च। वेदश्च श्री हनुमान जी साम गान में निपुण है, साम वेद का गाय हनुमान जी जैसा। शास्त्रीय संगीत में आप सब जानते हैं जो संगीत के कुछ थोड़े बहुत जो रस रखते हैं, शास्त्रीय संगीत में आज भी एक मत है जिसका नाम है हनुमंत मत। जैसे भरत मत वैसे हनुमंत मत है शास्त्री। हमारे एक बहुत बड़े अच्छे गांधर्व देव गांधर्व, उसने तो जब पहले हमारे बहुत आते जाते रहते थे तब हनुमान जी की गायन विद्या से उसने एक राग निकाला था जिसका नाम उसने विराग राग रखा था। उनकी वैराग्यता पर एक राग का संशोधन उसने किया, दो चार राग जैसे मिला करके आप कभी कभी कोई नवा सर्जन कर देते हैं ऐसे। श्री हनुमान जी महाराज वेद स्वरूप है, जहां वेद मिले, वेदमय कोई व्यक्तित्व मिले, प्रभु का रूप है। हरेश तनुहु श्री हनुमान जी तो स्वयं वो ही है, वेद गान में निपुण है, व्याकरण क्या नहीं है, सकल गुण निदान। तप चौथी वस्तु भागवतकार कहते हैं, किसी भी व्यक्ति में आप तप देखो तो समझना ये व्यक्ति नहीं है, हरेश तनु हूं, ये परमात्मा का शरीर है। तपस्वी व्यक्ति हरि का रूप है, किसी भी कभी तपस्वी व्यक्ति का अपराध नहीं करना, कैसे भी वो तप कर रहा है तरे उसमें हम क्यों जाए जिसमें तप है। फिर तप कई प्रकार के है गीता में भी, और समय अभाव से इसमें हम न जाएं। तप श्री हनुमान जी परम तपस्वी है, और मैं मानता हूं राम कथा का गान करना जरूरी, ये भी एक तप है, लेकिन कथा का निरंतर श्रवण करना एक बहुत महान तप है। यातायात की विडंबना, रहने की विडंबना, बैठने की विडंबना, खबर नहीं कैसे, और फिर भी हर कथा में आकर बाबा जी आप कह रहे थे अभी चार घंटे तक एक आसन पर बैठना, ये तप नहीं तो और क्या है, ये तपस्या। बोलने वाले तो सीधे यहां से आकर बैठ जाएंगे, न भीड़ भाड़ है न कुछ है। तप है श्रोताओं का, ये तप है। चार घंटे मौन रहना तप है, और रात दिन गाली गलौज करने वाले चार चार घंटे गाली न दे उनका भी ये तप है।
निरंतर मिनट मिनट पर झूठ बोलने वाले यहां चार घंटे मौन है, ये तप है। दस दस मिनट पर चाय पीने वाले, पानी पीने वाले यहां चार घंटे तक निर्जला एकादशी करते हैं, तप है। मैं भी एक बैठता हूं तो पानी पी लेता हूं, चाय पी लाता हूं, खारी सिंह खाता हूं, सिंह कुछ ना कुछ मुंह में कोई देता है, ला दे, यहां कोई कुछ नहीं खा रहा है, तप है। जागृत रहना पड़ता है, तप है। और इतनी भरी सभा में सो जाना, तप है। ये सब तप की विधिवत कलयुगी ये विधाएं हैं। और श्री हनुमान जी महाराज निरंतर कथा श्रवण करते, निरंतर राम कथा के रसिक टोप। श्रोता सुमति सुशील सुचि कथा रसिक हरिदास, ऐसा कौन है रामदास हनुमान। श्रोतव्य की समस्त विधाओं को जो संपूर्ण सफल करते श्री हनुमान। तप है, श्रवण ये सबसे बड़ा तप है। मैं आपके तप को नमन, विनोद में जरा लाइट मोड में तो बाकी कथा सुनने वाले बड़ा मुश्किल है। 15-20 वक्ताओं को एक साथ बुलाकर जेल में बंद कर दो, फिर कहो एक दिन जेल में रखो, फिर बाहर निकालो, फिर कहो कि तुम 15 जन बैठ करके एक व्यक्ति को चार घंटे सुनो, फिर उसको सुनना है कि जेल में जाना है, तो वक्ता कहेंगे जेल में रखो, बाकी चार घंटे सुनना बड़ा मुश्किल मामला। श्रवण तप है साहब, इसलिए मानस ने श्रोता को पहला स्थान दिया। श्रोता वक्ता, पहला श्रोता ज्ञान निधि है, वक्ता तो बाद में ज्ञान। श्रोता को जो तप का फायदा है वक्ता को नहीं। बहुत फायदा है, तो ये तप है। श्री हनुमान जी निरंतर भगवत कथा का श्रवण करते हैं, तप। विप्रागावश्च वेदस्त तप सत्यम। तपस्वी मिले तो हरि का रूप आया है ऐसा समझना। फिर कहते सत्यम, जो सत्य से भरा हुआ है, सत्य मूर्ति है, 100 टच का सोना है, पूर्णतः सत्य, खंडित सत्य नहीं, अखंड सत्य जिसका है, हेम शैलाभ देहम, 100 टच का जो सुवर्ण है, सत्य मूर्ति है, वो प्रभु का विग्रह माना गया है। दम शम जो इंद्रियों का अपने वश में करके उसको संभालते हैं, जितेंद्रियम दम शम, और शांत है का चुपचादि रहा बलवान। हनुमान जी शांत है, शम में स्थित है। श्रद्धा दया तितिक्षा च त्रतवश्च हरे तनु। श्रद्धा, श्रद्धा तो उनकी पूछ है साहब, और बिना पूछ देखो पक्षी की दो पंख से पक्षी नहीं उड़ सकता, ध्यान देना। पंखों से उड़ान होती है लेकिन उनकी पूछ संतुलन पूछ का ना हो तो पक्षी डावाडोल होता है, उस शाखा से उस शाखा पर चला जाएगा साहब। पूछ की महिमा है। आज भी कितना ही साधन संपन्न हो, अध्यात्म जगत के साधन में डूबा हो, लेकिन श्रद्धा की पूंछ ठीक नहीं है, साधक की उड़ान डावाडोल हो जाएगी। बैठना है यहां, लड़खड़ा जाएगा आकाश। श्री हनुमान जी लड़खड़ाए नहीं, क्योंकि श्रद्धा ही उनकी पूंछ है, संतुलन कर रही। श्रद्धा दया, श्री हनुमान जी का विग्रह दया है। अरे जरा नाराज हुए भी तो मां जानकी कहती हैं, बेटा आर्य को चाहिए गुनाह करने वालों को क्षमा कर दे, उन पर दया करना चाहिए। बेटा आर्य पुत्र ऐसा नहीं सोचते, दया की मूर्ति है श्री हनुमंत लाल जी, इसलिए प्रभु का स्वरूप। तितिक्षा
सहनशील। हनुमान जी जैसी किसी की सहनशीलता, जाहिर रास्ते पर पत्थर डालकर सिंदूर लगा दो, बैठा रहता है 24 घंटों लोग, तितीक्षा। कोई छपड़ा ऊपर बनाए तो भी ठीक, न बनाए तो भी ठीक, दर्शन करने वाले कोई भी जा सकते हैं वहां, तितीक्षा बहुत रखते। कोई फूल चढ़ाए कुछ भी, फिर कहीं भी रख दो, बाबा बैठे, बस तितीक्षा। सहन शक्ति हनुमान जी के समान, इसलिए गोस्वामी जी कहते हैं हेमशैल पहाड़ है, बुंद अघात सहाई गिरी कैसे। तितीक्षा श्री हनुमान जी को स्वरूप है, स्वरूप है कनक भूद्राकार शरीर। कृतवश्च यज्ञ, यज्ञ परमात्मा का विग्रह है, यज्ञ परमात्मा का रूप है। और हनुमान जी कौन सा यज्ञ करते हैं? यज्ञानाम जप यज्ञ, उसमें स्थावराणाम हिमालय, निरंतर सुमिरी पवन सुत पावन नामू अपने बस करी राखे रामू। तो श्री हनुमान जी में 11 रूप मूर्तिमंत होते हैं, ऐसे हनुमान जी को श्री रघुवीर हरषि विप्र के कई रूप में उनका विग्रह है। रघुपति की अबहूत बड़ाई, तुम मम भरत जय हनुमान ज्ञान गुण सागर, जय कपीस तिहुं लोक राम दूत अतुलित बलदान, अंजन पुत्र पवन सुत महावीर विक्रम बजरंगी, कुमति निवार सुमति के संग, पवन चरण वरण विराज सुमेशा, कानन कुंडल आत्वज्रयधुधजाभिराजे आंधे शंकर सुवर्धे नंदन तेज प्रताप महावर्धन, विद्यावान राम काज करि देखो, प्रभु चरित्र सुनि देखो रसिया, राम लखन सीता बसिया, सूक्ष्म रूप धरि सीता विकट रूप धरि लंक जरा, भीम रूप सुर संहारे रामचंद्र के ताज सवारे, लाए सजीवन लखन हे रघुपति बहुत बड़ाई, तुम मम जय हनुमान ज्ञान सागर, जय कपीस तिहुं, जय कपीस तिहुं। प्रभु गले लगाते हैं, बहुत बड़ाई करते हैं और कहते हैं तुम मुझे भरत संप्रिय भाई हैं, इन सभी
प्रभु की बोली की व्याख्या फिर कभी जहाँ ठाकुर कृपा करेंगे वहीं भी याद रखना, कहाँ से छोड़ रहा हूँ वहीं से फिर आगे बढ़ेंगे। अभी इतना आधा बाकी है, श्री रघुवीर हर्षि उर वो बाकी है, फिर वहीं से आगे बढ़ेंगे, फिर कभी हनुमान चालीसा पर एक अनुष्ठान करने जाएंगे तब वहीं से फिर आगे यात्रा करेंगे। आज तो यहीं ही उसको रखता हूँ। और फिर तो राम जी ने धनुष तोड़ डाला, करे भी क्या। और देखो भाई, धनुष जितना जल्दी टूटे इतना फायदा है, क्योंकि धनुष अहंकार शिव बुद्धि अजमन सचित, आदमी का अहंकार जितना शीघ्र टूटे, और अहंकार मध्य में ही टूटता है, बचपन में अहंकार होता नहीं और बुढ़ापे में अहंकार करने जैसा कुछ होता नहीं, जुवानी में जो अहंकार तोड़ दे वो ही भक्ति को प्राप्त कर सके। भगवान राम ने देव रूप में धनुष नहीं तोड़ा और दानव रूप में धनुष नहीं तोड़ा, बीच वाले मानव रूप में प्रभु ने धनुष तोड़ा है, इसलिए मध्य में तोड़ा। तेहि छन राम धनु तोड़ा, मध्य में तोड़ा है प्रभु, आकाश में नहीं तोड़ा, पाताल में नहीं तोड़ा, सुंदर पृथ्वी नामक ग्रह में, ग्रह पर प्रभु ने मध्य में जहां मर्त लोक है वहां धनुष तोड़ा, इसलिए मध्य में तोड़ा, बुढ़ापे में नहीं तोड़ा, बचपन में नहीं तोड़ा, जुवानी में तोड़ा, इसलिए मध्य में। पूरी सभा जो धनुष यज्ञ की थी वहां बीच में तोड़ा, इसलिए मध्य में। एक संत तो कहते हैं शाम को नहीं तोड़ा, सुबह को नहीं तोड़ा, ये सब 10,000 खड़े हुए हल्ला गुल्ला होते होते मध्य दिवस हो गया था, तभी मध्य में प्रभु ने तोड़ा। मस्तक से नहीं तोड़ा, पैरों से नहीं तोड़ा, बीच वाले अयम में हस्तो भगवान, अयम में भगवतर भगवती श्रुति, हाथों से तोड़ा, पैरों से नहीं तोड़ा। और मस्तक, पद और मस्तक दोनों अहंकार के प्रतीक है, अहंकार से अहंकार नहीं टूटता, हाथों के सुकर्म से, या तो किसी का हाथ हमारे सिर पर हो तो ही बौद्धिक अहंकार मिटता है। शेरड़ी का गन्ना, गन्ने का वो ले, आपको देहातों में मैंने देखा उसको तोड़ने वाला, बच्चे आए कि बाबूजी हमको दो गन्ना, तो सिर पर ऐसे करके दो टुकड़े कर देते, ले जा, या तो बैठा होगा तो ला, ऐसे करके पैर बीच में डालकर ऐसे तोड़ दे। अहंकार ऐसे नहीं तोड़ा जाता साहब, बौद्धिक प्रतिभा से नहीं टूटता और पद प्रतिष्ठा से भी अहंकार नहीं टूटता, अहंकार तो मध्य से टूटता है, इसलिए मध्य में से धनुष तोड़ा गया। बहुत से अर्थ मध्य के, दक्षिणे लक्ष्मण यस्य वामे च जनकात्मा, भविष्य में जो इस रूप में प्रस्थापित होंगे कि दाई और लखन, बाई और जानकी जी, वो धनुष न लखन ने तोड़ा न जानकी ने तोड़ा, जो बीच में ठाकुर खड़ा है उसने तोड़ा है, इसलिए मध्य ने तोड़ा है, ऐसे ही टूटता है धनुष। लीला तो बहुत जगह है, लेकिन तीन नगरी लीला की महत्व की है, अयोध्या लीला का केंद्र है धाम, मिथिला लीला का केंद्र है, और लंका की रणलीला। प्रभु ने धनुष अयोध्या में नहीं तोड़ा और प्रभु ने लंका में धनुष तोड़ा नहीं, चढ़ाया, धनुष तो तोड़ा है मिथिला में, बीच वाली जो लीला स्थान भूमि है वहां धनुष तोड़ा गया, तो ठाकुर ने धनुष तोड़ा, प्रभु दो चाप खंड महिडारे, वहां सब जय जयकार हुआ। लक्ष्मण जी तो मंच से सीधे कूद कर नीचे आए, और राम जी के और विश्वामित्र जी के सामने देखने के बदले सबसे पहले जनक के सामने देख रहे हैं, कि आप कहते थे ना कोई वीर नहीं देखा, दूसरा हो तो मुझे दीजिए। जनक जी ने कहा अब धनुष तोड़े उसको बेटी दूं नहीं, धनुष तोड़ने वाले के साथ जो जो आएंगे इन सबको बेटी दे दूंगा। प्रभु ने धनुष तोड़ा, जानकी ने जयमाला निरूपित की, फिर तो विश्वामित्र बाबा, देखो निर्णय तो हो गया स्वयंवर में, लेकिन अब सलाह बाबा दे रहे, दोनों एक दूसरे के मन में निर्णय कर चुके, लेकिन बाबा ने कहा अब विधि के अनुसार अब आप ब्याह रचाओ। दशरथ जी पधारे रहे, मंगल मूल लगन दिन आवा, हिमरित अगहन मास, गोरज
और ठाकुर कामदेव घोड़ा बन कर आया उस पर राम, बड़े तुलसी ही काम और राम को मिला सकते हैं साहब, यहां शादी में दोनों को मिलाए हैं, और वहां तो तुलसी दोनों ना रहे रवि रजनी किठा, लेकिन प्रसंग के अनुकूल सब सत्ता का स्वीकार किया गया है साहब यहां। सम्यक संकल्प जग कामो, जो यज्ञवल्क स्मृति की कल चर्चा हम कर रहे थे, वो स्वामी जी कहते हैं प्रभु का वर घोड़ा निकला है, चारों भाइयों का ब्याह हुआ है, जनक जी ने विदा दी है, बीच बीच बरबास करी मगलो गन सुख देत, अवध समीप पुनीत दिन पहुंचे आई जने, बालकांड पूरा हुआ। अयोध्या कांड में प्रभु गादी मिलने वाली थी, प्रभु वनवासी हुए, चित्रकूट गए, सुमंत जी लौटे, दशरथ जी ने देख प्राण त्याग किया, भरत जी आए, करी नृपक्रिया संगपुर वासी, भरत गए जहां प्रभु सुख राशी, पुनि रघुपति बहुविधि समझाए, ले पादुका अवधपुर आए, भरत जी पादुका लेकर आए, भरत रहनी अयोध्या कांड पूरा। मैं कोई प्रसंग छोड़ रहा हूं तो बताना मुझे, मेरा तो कोई सर्जन नहीं, ये कागभूषुंडी जी ने जो मानस में लिखा है उत्तरकांड में उसके न्याय से पूरा कर रहा हूं। भरत रह नहीं, फिर सूर्यपति सुत करनी, अरण्य कांड शुरू हो गए, प्रभु और अत्रि भेट पुनि बरणी, बदि विराद जय विधि देह तजी सरभंग, बरणी सुतिच्छन प्रीति पुनि, प्रभु अगस्त सत्संग कही दंडक बन पावन ताई, गीत मैत्री पुनिते पुनि प्रभु पंच बटी कृतवासा, भंजी सकल मुनिन के त्रासा, पुनि लक्ष्मण उपदेश अनुपा, सुपन खा जिम किन कुरूपा, खर दूषण बद बहुरी बखाना, जिम सब मरम दशानन जाना, दशकंधर मारी चुबत कही, यह विधि भई क्या सब ते कही, पुनि माया सीता कर हरना, सी रघुवीर बिरह कछु भरना, पुनि प्रभु की बधिक बंद सबरी गति दीनी, बहुर विरह बरन तरगुबीरा, ये विधि गए सरोवर तीरा, प्रभु नारद संवाद कही, अरण्य कांड पूरा हो गया। कही सकन सारद से सुनारद सुनत पद पंकज गहन, अस दीन बंधु कृपालु अपने भगत गुण सुनाई, बार ही बार चरणन ब्रह्मपुर नारद गए, तो ब्रह्म तुलसीदास दास किष्किंधा कांड में पुनि सुग्रीव मिताई, श्री हनुमंत लाल जी और ठाकुर का मिलन, सुग्रीव से मैत्री, बाली प्राण भंग, सुग्रीव को राज मिला, चातुर्मास का वर्णन हुआ है, शरद वर्षा शरद का वर्णन, फिर जानकी के खोज की योजना बनी, और सब सागर के तट पर पहुंचते हैं, संपाति की सूचना के अनुसार लंका में जाने की योजना बनी, और हनुमान जी को आह्वान किया, और जामवंत के वचन सुहाए, किष्किंधा पूरा हुआ, सुंदरकांड का आरंभ हुआ। श्री हनुमान जी माँ को मिलते हैं, आशीर्वाद प्राप्त करते हैं, लंका दहन होता है, पुर दहिना घेउ बहुरी पयो भी, फिर विभीषण जी शरण में आता है, और समुद्र के पास क्या किया जाए, और सूचना लेकर सागर निग्रह कथा सुनाई, और निज भवन गवने उसेंदु श्री रघुपति यह मत भाई वो यह चरित कलिमल हर जथामति दास तुलसी, सुंदर कांड विराम। और लंका कांड के आरंभ में सेतुबंध की बात आई है, एक बार जय जय घोष करें, बोलिए सेतु बंद रामेश्वर भगवान की जय, शंकर प्रिय मम द्रोही, ये सबसे बड़ा तो सेतु यही रहा, शंकर सेतु बंद है ना, ऊंचा मंदिर नहीं आडा मंदिर है, और विश्व को ऊंचे मंदिर की जरूरत जरूर है, लेकिन अब जगत को विश्व को आड़े मंदिर की जरूरत है, कि दो दो किनारों को जो मंदिर जोड़े, ऊपर उठे वो मंदिर तो जरूरी आई, शिखर बंद मंदिर ये हमारी शोभा है, लेकिन थोड़े सेतु बंद ये तो आडा लोगों को जोड़ने वाला, एक दूसरे को मिलाने वाला, ये रामेश्वर की स्थापना हुई। अंगद गया, मंत्रणा विफल, युद्ध अनिवार्य, निश्चर की इस लड़ाई बरनी सी विविध प्रकार, कुंभकरण घननाद कर बल पौरुष संघार, रावण सबका युद्ध हुआ, और आखिर में 31 बाण से ठाकुर ने रावण को
निर्वाण प्राप्त कराया। प्रभु का चेहरे में रावण का तेज समा गया है, सबको आश्चर्य हुआ, रावण का वो हुआ और भगवान राघव का जय जयकार हुआ। एक बार भाव से रामचंद्र भगवान की जय। मंदोदरी शोक व्यक्त करती है, ठाकुर की स्तुति करती है। धनुज कानन दहन पावर हरि स्वयं जेहि नमत शिव ब्रह्मादि सुर प्रिय भजेउ नहि करुणा आजन्मते परतो भरत पापो घवय तव तनु तुम हो यो निज राम रामानि ब्रह्मा निराम जानो मनुज करे दनुज। विभीषण का राज तिलक हुआ, राम जी और मां जानकी जी का पुनः मिलन हुआ, सीता रघुपति मिलन बहोरी, सुरन किन्हीं स्तुति कर जोरी, पुनि पुष्पक चरि कपिन समेता अवध चले प्रभु कृपा निकेता, जय विधि राम नगर निज आए बायस विशद चरित सब गाए, राम अभिषेका पूर्व वर्णत नृप नीति अनेका कथा समस्त उसन बखानी जो मैं तुम सन कही। पुष्पकारूढ़ राघवेंद्र मुनियों को मिलते हुए, गुहराज को मिलते हुए फिर अयोध्या आते हैं। राम भरत का लंका कांड में अद्भुत मिलन होता है, भगवान ने अनेक रूप लिए हैं और जथाजोग सबको प्रभु मिले हैं। पहले कई कई माँ के भवन गए, फिर कौशल्या जी से मिले हैं, वशिष्ठ जी की आज्ञा से आज ही राज तिलक हो जाए, अब कल का भरोसा न करें, और राज्यारोहण की सवारी निकली है। नाक नटियां नृत्य करती हैं। एक संत ने रामचरितमानस में देवताओं ने कितनी बार पुष्प वृष्टि की स्वार्थ के कारण उसकी गिनती की है, कितनी बार पुष्प वृष्टि की, और जब स्वार्थ नहीं तब एक बार भी देवताओं ने पुष्प वृष्टि नहीं, फूल बरसाने वाले ऐसे ही हुआ करते हैं साहब। तो ऐसा समारंभ हुआ है, वशिष्ठ जी ने दिव्य सिंहासन मांगा है और ठाकुर नीलांबुज श्यामल कोमलांगम सीता समारोपित वाम भागम पाणौ महासायक चारु चापम नमामि रामम रघुवंशनाथम। भगवान गादी पर विराजित जानकी सा और विश्व को प्रेम राज्य राम राज्य का दान करते हुए भगवान वशिष्ठ जी ने राम के भाल में राम राज्य का तिलक सारा। प्रथम तिलक वशिष्ठ मुनि की उनि सब वीरन आय सुतगी बिलोकी हर्षि मन काई बार बार आरती उतारी। राम राज्य का तिलक वशिष्ठ जी ने सारा और त्रिभुवन में गूंज हुई। बोलिए राजा रामचंद्र भगवान की, श्री सीताराम जी महाराज की, अयोध्या धाम की, सरजू मैया की, चारों भैया की, धरती माता की जय। हर हर महादेव। वेदों ने आकर स्तुति की, ब्रह्म भवन गए, भगवान महादेव कैलाश से आए और स्तुति के महिपाल बिलोक यदीन जन्म। भगवान व्यवस्था में पड़े, सबको पूछ रहे कैसा है कैसा, शंकर जी स्तुति कर रहे,
शंकर जी को याद दिलाना पड़ा कि महाराज सबकी खबर पूछते हैं, मैं कैलाश से आया हूँ, जरा दीन जन के सामने कृपा दृष्टि तो करिए प्रभु। और बार बार बर मांगू हर्षि गए पद सरोज अनपायिनी भक्ति सदास, बरनी उमापति राम गुण हर्षित गए कैलाश। तो शंकर भगवान कैलाश गए, मित्रों को उतारा दिया, 6 मास बीते, हनुमान जी को छोड़कर सबको विदा दे दी गई, दिव्य राम राज्य का स्थापन हुआ। जानकी जी ने समय मर्यादा पूरी होते 2 पुत्रों को जन्म दिया, ऐसे ही और 3 भाइयों के यहाँ भी 2 पुत्र के जन्म की बात कहकर अयोध्या के वारिस के नाम बता दिए। फिर आगे तुलसीदास जी विवाद वाले प्रसंग में, अपवाद वाले प्रसंग में गए नहीं। फिर तो कागभुसुंडी जी का चरित्र है, ठगराज गरुड़ जी पूछते हैं, इनके प्रत्युत्तर हैं, आखिर में 7 प्रश्नों के उत्तर देते हैं, 7 प्रश्न, और गरुड़ जी के सामने भुसुंडी जी ने कथा को विराम दिया। याज्ञवल्क जी ने भरद्वाज जी के सामने विराम दिया कि नहीं, स्पष्ट नहीं है, शायद गंगा यमुना सरस्वती संगम के रूप में बहती रहेगी, राम कथा निरंतर बहती रहेगी, काश हम सुन पाए। फिर शंकर भगवान कथा को विराम देते हुए भवानी को पूछते हैं, देवी अब कुछ? बोले, मैं कृतकृत्य भयउ अब तौ प्रसाद, विश्वेश उपदी राम भक्ति दृढ़ बीते सकल, यह शुभ शंभु उमा संवादा। शिव जी ने पूरा किया, और कली पावना अवतार पूज्यपाद गोस्वामी जी अपने मन को समझाते हुए राम कथा को विराम देते हुए कहते हैं, यह कलिकाल न साधन दूजा, राम ही सुमिरिय गाइय, राम ही संतत सुनिय, जिसका नाम पतित पावन है, हे मन तू इस नाम भज, और इस नाम लेने से किसको गति नहीं मिली, मुझ पर थोड़ी कृपा हुई, जाकी कृपा लव ले सते मति मंद तुलसी दास, पायो परम विश्राम राम समान प्रभु, नाही को मोसम दीन दीन हित, तुम समान रघुबीर अस विचार रघुवंश मनि, अरहु विषम्भव भीर काम ही नार प्यार जिमी, विप्रिय जिमिदाम तिमि रघुनाथ निरंतर प्रिय लागहु मोहि राम, यत् पूर्वं प्रभुणा कृतं सुकविना श्री शंभुना दुर्गमं श्रीमद राम पदाब्ज भक्ति मन संप्राप्ते तुराम, मत्वा तद रघुनाथ नाम निरतम संतस्तम शांतये भाषा बद्धमिदं चकार तुलसी दासस्तथा मान संपुण्यं पापहरं सदा शिवकरं, विज्ञान भक्ति प्रदं माया मोह मलापहं सुविमलं प्रेमाम्बुपूरं शुभं श्रीमद राम चरित्र मानसमिदं, ते संसार पतंग घोर किरणैर्दहयन्ति नो मानवा इति श्रीमद् रामचरितमानसे सकल कलकलुष विध्वंसने विमल वैराग्य संपादनो नाम 7वां सोपान उत्तरकांड समाप्त। श्री सीताराम चंद्रार्पणमस्तु। राम कथा पूरी, 4 आचार्यों ने अपनी अपनी जगह से अयोध्या में इस परम धाम में इस व्यास पीठ से, मैं भी अपनी वाणी को विराम देने की ओर जा रहा हूं, तब कहने को कुछ नहीं बचा है और कहने का सब कुछ रह गया है, ऐसी ही अनुभूति कथा विराम के समय हर वक्त हुआ करती है। इतना कह दिया फिर भी लगता है कि बहुत रह गया, इसी अनुभूति के साथ मैं कथा को विराम देने जा रहा हूं, तब कथा का एक शुभ मनोरथ प्रभा बहन के मन में था कि अयोध्या में फिर एक बार भगवत चर्चा हो, और उसके कार्य में वो बहुत शुभ भाव से लगी भी थी, लेकिन उसके स्मरण में कथा के परिवार ने यहाँ आयोजित की, और अब तो फिर अयोध्या का बाबा ने तो आमंत्रण दे ही दिया है, और अयोध्या तो सबके लिए खुला दरवाजा है, लेकिन सदा रहो पुरावत चाहता, तो मैंने अयोध्या का अब मैं वादा तो नहीं कर सकता, वचन तो नहीं दे सकता, लेकिन फिर एक बार मैंने एक अयोध्या का निमंत्रण स्वीकार कर लिया है। मैं कल सरजू जी का दर्शन करने गया तो 3 पेटी खड़ी थी वहां, ये सत्यम बाबू
उनका बाप और उनका बाप तीन खड़े थे, और ये तीनों ने मुरारी बाप से मांगा कि बापू हमें एक और कथा। मैंने कहा जरूर ध्यान में रखूंगा जब ठाकुर चाहेगा। तो सितारों को आंखों में महफूज रखना, सितारों को आंखों में महफूज रखना, बहुत देर तक रात ही रात होगी, मुसाफिर है हम भी, मुसाफिर हो तुम भी, इसी मोड़ पर फिर मुलाकात होगी, इसी मोड़ पर कभी फिर मुलाकात होगी। मनोरथ करते हैं, पूरा करना ठाकुर का काम है। तो अयोध्या में भगवत चर्चा करना एक विशेष वो होता है, क्योंकि ये तो राम कथा की भूमि है साहब। तो मैं मेरी प्रसन्नता व्यक्त करता हूँ यजमान परिवार की श्रद्धा के सेवा के लिए, उसके बिल्कुल दूर रहकर जिस पूरा निमित्त बनकर इस कथा का आयोजन हुआ, और इस कथा के आयोजन में लगे सभी भाई बहनों जिन जिन ने इस प्रेम यज्ञ में अपनी क्षमता का योगदान किया है, इन सभी के प्रति भी मैं मेरी प्रसन्नता व्यक्त करता हूँ। आप सभी मेरे भाई बहन दूर दराज देश विदेश से आए हैं, आप सभी के लिए भी मेरे मन में आपके प्रति मेरी शुभकामना। और इतने संतगण रोज आकर के अपनी साधना, अपने पूजा पाठ, अपने नित्य कर्म, अपनी सेवा प्रकल्प, इन सबको ऐसे इधर उधर करके, कार्यक्रमों को इधर उधर करके इतनी बड़ी संख्या में, क्योंकि राम कथा की शोभा आखिर संत सभा हुआ करती है, और इतने संतों ने आकर ये तुम्हारा पंडाल नहीं बढ़ाना पड़ा, संतों का बढ़ाना पड़ा साहब, इधर उधर आखिर तक बाबा लोग बैठे हैं, ये उनकी उदारता है, उनका राम कथा के प्रति दृढ़ अनुराग का एक प्रमाण है कि मानस की कथा ये इतने भाव से श्रवण कर रहे हैं। तो मैं पूज्य महाराज श्री अन्य सभी पूज्य संत चरणों को मैं व्यासपीठ से प्रणाम करता हूं, आप सबने अपनी आशीर्वादक उपस्थिति से इस राम कथा को और संवार दिया है और आनंदित बनाया। मैं पुनः पुनः आपके चरणों में प्रणाम कर रहा हूं। और अयोध्या तो हम कब आए, लेकिन हमारा भी एक धाम है, सदा रहो हूँ पूरा आवत जाता। तो आप भी जब गुजरात आओ, तलगाजरड़ा आओ, आप भी पधारिएगा। आपने तो मैं आया और मांगा, मैं कुछ मांगूंगा नहीं, लेकिन आपको मांगने का अधिकार भी है, क्योंकि आप तो त्यागी संत हैं, बड़ा अनुग्रह महात्माओं का, बड़ा उदार। ये बड़े मैंने कहा ना कि मुझे मुझे बड़ी खुशी है कि संत लोग बहुत प्यार करते हैं साहब, और संत जनों का वो तो अभी बाबा जी ने वो बात गोस्वामी जी की उठाई ना, जब द्रवे दीन दयालु राघव साधु संगत पाइए, तो आप सबने शोभा बनाई, बड़ी प्रसन्नता है। अयोध्या में निवास करने वाले सभी संत, सभी आश्रम के महापुरुषों को मैं यहां से प्रणाम करता हूं, और फिर भय जो हो गए हैं, भय ज अही जो हैं वही है आगे, प्रणव हूं सब ही कपट सब त्यागे, सबको मेरा प्रणाम है। और अब तो बोलने में भी दंडवत किया जाता, दंडवत। तो ये जो साधुशाही भाषा में आप सबको मेरा प्रणाम है, बस और तो क्या कहूं। पूरे समूचे आयोजन से मैं व्यासपीठ से, मुझे किसी की सराहना करने का तो कोई काम नहीं है, न मेरा कोई लेना देना है, मैं रामकथा की पोथी लेकर आता हूँ, पोथी लेकर चला जाता हूँ, इससे के सिवा मेरा किसी से कोई नहीं, लेकिन फिर भी मैं मेरी प्रसन्नता व्यक्त कर रहा हूँ समूचे रामकथा के आयोजन से। और आशीर्वाद तो संत लोग दे, हम क्या दें, और आशीर्वाद में धन धान्य हो, पुत्र परिवार हो, फला फला हो, वो तो सबके पास है, मैं साहस नहीं करूंगा ये सब करने का, वो आप अपने ढंग से कर लेना, एक दुकान हो तो दीनदयाल जी दो दुकान कर लेना, धंधा बढ़ा लेना, वो करना, ये सब आप करो, ये कोई हमारा, मेरा तो इतना ही है, राम कथा के नाते इतनी ही मेरी शुभ भावना है कि वंश ही सदैव भवताम हरि भक्ति रस, वंश परंपरा में परमात्मा की भक्ति निरंतर उतरे, और वही सही संपदा है साहब।
सही संतति ही सही संपत्ति है। विश्वामित्र के सामने दशरथ जी ने क्या कहा, विदा लेते समय, नाथ सकल संपदा तुम्हारी, मैं सेवक समेत सुत नारी, करे हूं सदा लरि कन फर छोहू, दर्शन दे तरहब मुनि मोहू। तो मेरी शुभकामना, अंग्रेजी के मुताबिक, अंग्रेज गणना के मुताबिक आज उनकी साल का आखिरी दिन है। आखिरी दिन ये लोगों में आखिरी दिन होता है, हमारे कोई आखिरी दिन नहीं होता ऐसा, हम आखिरी दिन में मानते नहीं, हम तो रोज नया आदिदेव नमस्तुभ्यम प्रसीद मम भास्कर प्रभाकर नमस्तुभ्यम दिवाकर नमोस्तुते, रोज नया सूरज लेकर भारती निकलता है, रोज नया एक प्रभा के किरण लेकर हिंदुस्तान का इंसान निकलता है। तो मेरे भाई बहन, फिर भी दुनिया में भी सब तो अंग्रेज कैलेंडर के मुताबिक आज 31वीं तारीख है, कल 1 जनवरी है। आप सबको विदेश से भी कुछ भाई बहन आए ना, तो ये सबको हैं, और आप सबको भी अंग्रेजों के मुताबिक नई साल की बहुत बहुत हैप्पी न्यू ईयर, हैप्पी न्यू ईयर। हमारा तो 9 दिन में नई साल बदलती है, कथा शुरू होती है नई साल 9वें दिन, फिर दूसरी कथा शुरू 6 तारीख से, फिर हमारी नई साल शुरू होती है। रोज करीब करीब महीने में 2-2 नई साल, रोज नया सूरज उगता है, रोज नई साल है। हरि भजने में तो प्रतिक्षण वर्धमान होता है, फिर भी पूरे विश्व को, पूरा विश्व सत्य प्रेम और करुणा से आपूर्त रहे, ऐसी पूरी दुनिया को शुभकामना व्यक्त करता हुआ मैं मेरी कथा को विराम दूं। ये प्रेम यज्ञ है, और प्रेम में भूल चूक हो तो उसमें कोई चिंता नहीं होती साहब, विश्वास में भूल चूक की कोई चिंता नहीं, विधियों में भूल चूक की चिंता होती है। ये तो विश्वास का मामला है, फिर भी हम संसारी लोग हैं, इतने बड़े 9 दिवसीय यज्ञ में कोई त्रुटि रह गई हो, कोई कमी रह गई हो यदि, तो एक मंत्र का 3 बार उच्चारण कर से इस कमी को हम संवार लें। इसलिए पहले मैं बोलूं, फिर मैं बोलूंगा फिर आप बोलेंगे। हरये नमः, हरये नमः, हरये नमः, हरये नमः, हरये नमः। पुनः एक बार प्रसन्नता व्यक्त करता हुआ मैं मेरे शब्दों को विराम दूं और आपसे विदा लूं। इससे पूर्व श्री हनुमान जी महाराज को हम विदा दें, और इससे पूर्व पुनः एक बार साथ में ये 2 पंक्ति गा लें। जो यज्ञ पढ़े हनुमान चालीसा हो सीधे साथी हरि के राम की जय, नाथ हृदय चालीसा ओ सी
तो इस नौ दिवसीय प्रेम यज्ञ राम कथा मानस हनुमान चालीसा का जो एक रसमय फल निर्माण होता है नौ दिन में, आइए हम सब मिलकर के श्री हनुमान जी महाराज के चरणों में समर्पित कर दें। बाबा तेरा चालीसा हम बारी बारी से तेरे ही चरणों में समर्पित करते जाएंगे। आगे भी हनुमान जी को ही दिया है ना, अरे जिसको दिया हो दिया है ना, किसी से लिया नहीं है ना यार, देने वाला था यार जो। तो श्री हनुमान जी के चरणों में हम समर्पित कर रहे हैं और हनुमान जी को विदा दे इस पूर्व। अच्युतम केशवम श्री राम नारायणम कृष्ण दामोदरम श्री वासुदेव श्रीधरम माधवम श्री गोपिका वल्लभम श्री जानकी नायकम श्री रामकम कथा विसर्जन ओ तुहे सुनहु वीर अनुमान राम लक्ष्मण जानकी सदा करो कल्याण सियावर राम चंद्र की जय रघुवीर राम चंद्र की पवन सुत हनुमान की जय उमापति महादेव की बोलो भाई सब संतन हरिओम। पूर्णमद पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। ॐ शान्ति शान्ति शान्ति। और कुछ न कहकर भगवान नाम के साथ इस नव दिवसीय कथा को हम विराम दें एक दो क्षणों के लिए। हरे राम हरे राम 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 सीता राम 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 हरे राम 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 सीता राम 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 हरे राम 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 हरे राम हरे राम राम Krishna Krishna Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Pavan Tanay Sankat Haran
सीता सहित हृदय बसम बोलिए हनुमान जी महाराज। पुनः एक बार संतों के चरणों में प्रणाम करते हुए आप सभी मेरे भाई बहन जो कथा श्रवण कर रहे थे, देश विदेश में विज्ञान के जरिए राम कथा सुनने वाले सभी श्रोता भाई बहनों को विदा लेते समय व्यासपीठ से मेरा प्रणाम, जय सियाराम। और अब कथा विराम ले रही हैं, फिर कभी आगे भगवत चर्चा करेंगे। तो अब प्रयाग में कथा का गान करेंगे, तो अभी विराम ले रहे हैं। भाव और श्रद्धा के साथ बोलिए राम चंद्र भगवान की, श्री बाल कृष्ण भगवान की, सदगुरु भगवान की। ओ नमः पार्वती पतये हर हर महादेव। प्रति श्री रामायण जी कियत कलित ललित सियति, आरती श्री रामायण जी गावत ब्रह्माधिक मुनि नारद, वाल्मीक विज्ञान विशारद, सुख सनकारि श्रेष्ठ वरणि पवन सुर कीर्ति नीति, आरती श्री रामायण नीति गावत वेद पुराण अष्ट रस, चौतास सब ग्रंथन कोरस, मुनि जन संतन को सर्वस, सार हंस सम आरती श्री रामायण गावत संपत संभवानि, अरुगत संभव मुनि ज्ञानी, व्यास कवि कागभूषि श्री अरुण तेरी, आरती श्री रामायण गीति कलिमल हरि विषय स्वर्ग सिंगार मुक्ति युवती શાંતિ રામ કોઈ આવે નહી, અહીંયાથી કોઈ આવે નહી। भज नाम राम रायक, भज नाम राम रायक, संबल निसंबल को सखा असहायक, संबल निसंबल को सखा असहायक, भज नाम राम रायक, भज नाम राम रायक, भज नाम राम सागर को सेतु भव सागर को हेतु सुख सागर को, भज नाम राम रायक, भज नाम राम रायक,
भज नाम राम राय को जान जुड़ी आगी है राम नाम को प्रभाव जान जुड़ी आगी है सहित सहाय कली काल भीरु भागी है सहित सहाय कली काल भीरु भागी है भज नाम राम राय भज नाम राम राय